नमस्कार, स्वागत है आपका लाइव टीवी समाचार लोकतंत्र की आवाज में। चलिए नजर डालते हैं आज की ताज़ातरीन खबरों की तरफ। पुलिस लाइन में बलवा ड्रिल का हुआ आयोजन। डीआईजी के वार्षिक निरीक्षण का दूसरा दिन वाहनों और अन्य संसाधनों की भी डीआईजी ने की जांच। भोपाल रेंज के डीआईजी डॉक्टर संजीव तिवारी 2 दिन के वार्षिक निरीक्षण पर विदिशा में हैं। आज पुलिस लाइन परेड ग्राउंड पर बलवा ड्रिल का आयोजन किया गया, जिसमें कुल पुलिसकर्मी आंदोलनकारी बने थे जो अपनी मांगों को लेकर उग्र हो रहे थे, तो वहीं पुलिस के अधिकारियों को उन्हें शांत करने, समझाने और बलवा कर रहे लोगों को खदेड़ने के लिए निर्देशित किया गया था। इस दौरान गोली चालन, आंसू गैस के गोले और लाठीचार्ज भी किया गया। इस दौरान इस बात पर गौर किया गया कि बलवा को शांत करते समय आम नागरिकों को सुरक्षित भी रखना है। बलवा ड्रिल के समय डीआईजी का डॉक्टर तिवारी, संजीव तिवारी, एसपी मोनिका शुक्ला सहित जिले भर के पुलिस अधिकारी मौजूद थे। इसके एक दिन पहले डीआईजी ने कोतवाली थाना और करारिया थाने का निरीक्षण किया था। लाइव टीवी समाचार के लिए विदिशा जिला ब्यूरो मुकेश चतुर्वेदी की रिपोर्ट। अभ्यास किया गया है सर। ये एक नियमित प्रक्रिया के तहत हम लोग यहाँ पे आज इकट्ठे हुए हैं। ये सालाना निरीक्षण हो रहा है जिले का, जिसमें कि कल मैंने एसपी ऑफिस का निरीक्षण किया था, 2 थाने भ्रमण किए थे और आज पुलिस थाने का निरीक्षण है। तो जो हम लोग की एक सिस्टम रहता है कि पहले परेड होती है, उसके बाद या तो टोलीवार परेड का रिहर्सल होता है या माउंटेड होती है बलवा ड्रिल। तो वो आज हम लोगों ने की। इससे जो प्रक्रियाएं हैं और जो क्रमबद्ध तरीके से कैसे बल का प्रयोग किया था उसकी सिखलाई दी जाती है। ठीक है। आज के बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। कल फिर मिलते हैं कुछ नई खबरों के साथ।